أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن بعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم <applause> قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة ، رابعهم كلبهم ، ويقولون خمسة ، سادسهم كلبهم ، رجما بالغيب. ويقولون سبعة ، وثامنهم كلبهم ، फ आयत नंबर बीस तक तर्जमा और तशरी हो चुकी थी और उसमें अब तक ये बात बताई गई थी असाब कहफ जो चंद नौजवान थे वो उनको अल्लाह ताला ने एक गहरी नींद सुलाया। तकरीबन जैसे कि आगे आएगा 309 साल तक वो सोते रहे उसके बाद जब बेदार हुए तो उन्होंने अपने में से एक आदमी को भेजा कि जाओ बाज़ार से खाना वगैरह कुछ लेकर आओ और उसके पास जो सिक्के थे वो पुराने उस दौर के थे और उनको मालूम नहीं था कि अब दौर बदल चुका है और बादशाह बदल चुका है ये वो सिक्के नहीं हैं जो हम जिस ज़माने में हमारे थे बल्कि वो ये समझ रहे थे कि अभी भी वही दौर चल रहा है और ालिम बादशाह है तो उनमें से एक आदमी जब खाना लेने गया और मालूम हुआ कि ये तो सिक्के पुराने हैं तो इस तरह ख़बर फैलते फैलते रहे वो बादशाह तक पहुँची और उस ज़माने का जो बादशाह था वो नेक था मुहिद था मश्रक नहीं था तो इसका जिक्र किया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने उनकी जो खबर थी यानी उस पर लोगों को मुतले फ़रमाया तो इस आयत के अंदर आयत नंबर इक्कीस के अंदर इसका जिक्र किया जा रहा है व कज़ा आसरिया और इसी तरह यानी क्या मतलब कि जैसे हमने उनको यानी मरने के बाद यानी कि गहरी नींद सुलाने के बाद अल्लाह ताली ने उनको ज़िंदा किया यानी उनको उठाया तो फ़रमाया कि इसी तरह हमने उनकी हाल की ख़बर दे दी लोगों को व कज़ा लिखा और इसी तरह असल हमने ख़बर दे दी उनकी लोगों तक उनकी ख़बर पहुँचा दी लिया ताकि वो लोग जान लें अन नवादल हक के बेशक अल्ला का वादा जो है वह सच्चा है वह अनुबी और बेशक क्यामत जो है उसमें कोई भी शुभा नहीं है तो देखिए यानी बताया जा रहा है कि हमने लोगों तक पहुंचा दी कि उन्हें मालूम हो जाए कि अल्लाह का जो वादा है यानी कयामत आएगी और एक दिन आने वाली है और उसमें कोई भी शक व शुभा नहीं है ये वाली बात क्यों कही जा रही है तो वजह इसकी ये भी बयान की है मुफसरिन ने कि जिस ज़माने में वो लोग बेदार हुए ना उठे सोकर तो उस जमाने में कुछ लोग ऐसे थे जो कि मुशरक थे यानी शिरक करते थे और यानी उनका ये नज़रिया था उन लोगों का कि क्यामत कायम नहीं होगी क़ियामत के क्याम के मुनकर थे वो लोग तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ताकि वो लोग जान लें यानी जो ऐसे लोग थे ना उस ज़माने में वो लोग जान लें कि अल्लाह का वादा सच्चा है और क़ियामत कायम होगी क्योंकि वो लोग कहते थे कि ये हड्डियाँ गड़ सड़ जाएँगी कैसे इतने साल गुजर जाएंगे कैसे दोबारा जो है सब जिंदा हो जाएंगे तो अल्लाह ताली ने इस वाक़ के ज़रिए बता दिया कि देखो जिस तरह हमने तीन साल तक उनको सुनाए रखा और ऐसे सुनाए रखा गोए के वो दुनिया में नहीं थे यानी कि मर गए थे ऐसा लगता था लेकिन 309 साल के बाद अल्लाह ने उनको क्या किया जिंदा किया तो इसी तरह इंसान को भी एक दिन जब उसकी हड्डियाँ गड़सड़ जाएंगी मर जाएगा तो एक दिन क़्यामत वाले दिन हशर में सबको हाजिर किया जाएगा तो इसमें कोई शकोशुबा नहीं है ये असल जो है ना क्या है नुकता है यानी असाब कहाफ का जो वाक़ बयान किया जा रहा है उसके अंदर जहाँ बहुत सारे सबक हैं लोगों के लिए उसके अंदर जो मशरकिन बक्ता थे मशरक़ लोग थे जो नहीं मानते थे तो इसमें उनका भी क्या है इसमें उनका भी क्या है नज, आ, रद है उन लोगों का भी रद है जो क़्यामत के क्या है मुनकिर है वो लोग कहते थे ना कि हम हड्डिया हो जाएंगे गल सड़ जाएंगे हम दोबारा कैसे ज़िंदा होंगे तो इस वाक्य के ज़रिए से ये बताया जा रहा है कि अल्लाह तदिर है इज़ य तनाजऊन नबी नम रकुबन बनियाना मतलब होता है यानी जब यह तनाजून बही यानी वो आपस में झगड़ रहे थे इस ये जब वो झगड़ ये तनाज़, तनाज़।, तनाज़। कहते हैं ना उर्दू में भी इस्तेमाल होता है तनाज़ लफ्स यानी झगड़ा करना होता है और ये ऐसा झगड़ा यानी बाहम झगड़ा करना यानी दोनों जानब से भैस व मुबासा चल रही हो उसे कहते हैं तनाजो यानी कि सामने वाला भी और ख़ुद बोलने वाला दोनों यानी कि दोनों जानबर आपस में किसी टॉपिक पर भैस मुबासा कर रहे हो तो उसे तनाज़ों कहा जाता है तनाजाऊ न बी नब वो आपस में झगड़ रहे थे अम्र उनके मामले में फकोलु यानी जब असाब कहाफ को अल्लाह ताला ने जब तब तो खबर पहुंची थी ना तो बादशाह उनके पास गया रिवायत में आता है और तारीखी रिवायत में कि उनको बादशाह के पास बादशाह उनके पास गया और अभी मुलाकात नहीं हुई थी कि वो लोग हार में चले गए दोबारा और फिर इस तरह उनकी वफात हो गई तो उनकी वफात जब हो गई ना साब कहा की तो वफात के बाद लोगों में आपस में क्या हुआ झगड़ा हुआ कि भाई क्या बनाया जाए यानी कोई तामीर बनाई जाए इनके नाम की कोई मकबरा बनाया जाए कोई इस जगह मस्जिद बनाई जाए क्या किया जाए इनका आपस में क्या हुआ झगड़ा हुआ यानी कि तो इसी का जिक्र हो रहा इज़्ज़तना जरूर ना जब वो झगड़ रहे थे भई हम आपस में अम रह उनके मामले में फको लो बस वो बोले उ बनू अलईम बुनियाना के बनाओ अल इन पर बुनियाना एक इमारत एक इमारत बना दो किसी ने कहा कि भाई एक कोई इमारत बना दो यादगार रहेगी रोब बहुम आलमो बहिम उनका रब ज्यादा जानता है उनको यानी ये जुमला क्यों फरमाया रोब बहम आलम बिहिम कि उनका रब उनके मामले को यानी ज्यादा जानता है <coughs> इसकी वजह यह बयान की गई है कि असल में उनके आपस में ना ये ये वाली बात भी सामने आई जब झगड़ रहे थे कि इमारत बनाई जाए तो इस पर क्या नाम लिखा जाए यानी क्या नसब हो क्या चीज हो के वो लिखी जाए ताकि लोगों में क्या नाम है आ, मालूम हो जाए कि इनके ये नाम थे ये चीजें थी तो बताया जा रहा है कि देखो इन चीजों में ना पढ़ो उनका रब जो है ना उनकी हालत को खूब जानता है इन चीजों में पढ़ने की जरूरत नहीं है यानी कि बताया जा रहा है कि देखो इस काम को छोड़ो और जो बनाना है मतलब वो क्या है यानी कि जो बना रहे थे मतलब उस तरह मुतवजे हो जाओ बहरहाल रब आलमहीम उनका रब उनको खूब खूब जानता है उनको लनत तिरन्ना ही मस्जिदा कहा उन लोगों ने कि जो उनके मामले पर गालिब थे यानी क्या मतलब उनके मामले को कुछ ज़्यादा जानते थे कुछ लोग तो उन्होंने कहा लनत तिरन्ना कि हम बना देंगे अलहि मस्जिदा उन पर एक मस्जिद यानी उनके ऊपर एक मस्जिद जो है वो क्या है ज़रूर बनाएंगे यानी आपस में अख्तिलाफ़ हो रहा था ना झगड़ रहे थे कि क्या किया जाए तो जो लोग गालिब आ गए उनकी राय ये थी यानी कुछ लोगों की राय ऐसी थी कि जिन्होंने कहा कि मस्जिद बनाई जाए तो जिन्होंने मस्जिद बनाने की बात कही थी तो उनकी राय गालिब हो गई तो उसी का जिक्र हो रहा है कहाँ उन लोगों ने कि जो उनके मामले पर गालिब आ गए थे कि हम जरूर बनाएंगे लनत तत तो तिवन तो कहते हैं अखस कहते हैं बनाने को और ला जब इसके ऊपर आ गया तो मतलब हो गया ज़रूर यानी हम जरूर बनाएंगे अलिम उनके ऊपर मस्जिदा एक मस्जिद यानी एक मस्जिद ज़रूर बनाएंगे और वहाँ पे उन्होंने क्या ना एक मस्जिद वगैरह कोई बना ली कि भाई याद रह, याद रहे तो इससे एक बात मालूम ये हुई है कि सुलह की कबरों के पास यानी कि अलिया सुलह की कबरों के पास मस्जिद जो है वो क्या है बनाने में कोई हर्ज नहीं है यानी कोई गुनाह की बात नहीं है ये जो हदीस में आता है ना कि अम्बिया की कबरों को सजदा ना सजदगा ना बनाओ मस्जिद ना बनाओ उन पर लानत के अल्फाज आए तो इससे मुराद क्या है खुद कबरों को सजदगा बनाना मुराद है खुद कबरों को सजदा करना सजदगा बनाना मुराद है वरना और सुलह की कबरों के पास कोई अगर मस्जिद बना दी जाए तो ये गुनाह की बात नहीं है तो इस तजा दोबारा देखें वाली आसर ना और इसी तरह आसर न कर दिया उन पर लोगों पर लिया आलम ताकि वह जान ले अन बेशक अल्लाह का वादा हक कन सच्चा है वह अन और बेशक ला क्या लारफी इसमें कोई शक नहीं है इजयनाजू ना जब वो आपस में झगड़ रहे थे बई नहम का मतलब भी है कि आप उनके दरमियान झगड़ा हो रहा था यानी आपस में वो झगड़ रहे थे अमरम उनके मामले में फकौलो बस उन्होंने कहा उबन के बना दो आल इन पर बुनियान एक इमारत बुनियान कहते हैं इमारत को रब उनका रब आलम बहिम ज्यादा जानता है उनको यानी उनके हालात से ज्यादा वाकिफ़ है गला बो कहा उन लोगों ने जो गालिबागत है अलामहिम उनके मामले पर ललत तखिर हम जरूर बनाएंगे उन पर मस्जिदा यानी एक मस्जिद ज़रूर बनाएंगे कलबहम यानी बताया जा रहा है कि अब कुछ लोगों में इख्तिलाफ होगा कि उनकी तादाद कितनी थी कुछ लोग कहेंगे कि तीन है चौथा उनका कुत्ता है कुछ लोग कहेंगे कि पांच हैं और कुछ लोग जे वो कहेंगे कि छह हैं तो इस तरह की मुख्तल किस्म की क्या होंगी बातें होंगी यानी से ना अनकरीब कहेंगे सलासतुन के वो तीन थे यानी असाब जो ना वो तीन थे रोब उहम रोबे कहते हैं चार को चौथा उनका कलबहम कुत्ता था कल्प कहते हैं कुत्ते को यानी वो तीन थे और चौथा उनका कुत्ता था वह और वो कहेंगे हम सतुन के पांच थे कहते हैं छह को और पांच को छठा उनका कुत्ता था रजमम बिल गैब रजमम बिल गैब यानी बिन देखे तीर चलाना गैब का मतलब तो होता ना बिन देखे गैब का मतलब तो आपको पता है कि जो चीज नजर में ना आए गैब हो ज़ाहिर तौर पर नजर ना आ रही हो और रजमम कहते हैं तीर चलाने को तो रजमम बिल गईब बिन देखे तीर चला रहे यानी अटकल से बातें कह रहे हैं कोई कह रहा है तीन है कोई कह रहा है पांच है कोई छठा उनका कुत्ता है तो ये बिन देखे बगैर क्या है बस अटकल से तीर चला रहे हैं वकुल न सवातू वसा में नहम और कहेंगे कि सात है और आठवां उनका कलबहम कुत्ता है यह उनमें क्या होगा इख्तिलाफ होगा कुर्रब बी आप फरमा दीजिए यहां ये बात समझ लें कि ये कहने वाले कौन लोग हैं यानी इसमें दो एहतमाल हो सकते हैं कि मुफसरीन ने फरमाया कि ये कहने वाले कौन लोग थे कि जिनमें इख्तलाफ हो रहा है कि तीन थे चौथा उनका कुत्ता है पांच थे छठा उनका कुत्ता है तो एक तो ये कि इससे मुराद वही लोग हों कि जिनका असाब कहाव के ज़माने में क्या था उनके नाम व नसब के बारे में इख्तलाफ हुआ था ना जब तामीर की बात आई थी कि इस पर इमारत बनाई जाए या मस्जिद बनाई जाए तो वही लोग मुराद हो कि उन्हीं का आपस में इख्तलाफ हो रहा था इनकी तादाद के बारे में कि ये कितने थे ये और दूसरा अतमाल ये भी है कि सैलू ना जो फरमाया जा रहा ना अनकरीब कहेंगे इससे मुराद वही नसरानी लोग हैं कि जिन्होंने आप अलैहि वसल्लम से मुनाज़रा किया था ना इनकी तादाद के बारे में तो उनके तीन फ़िरके थे यानी एक तो फ़िरका मलकानिया के नाम से मासूम था उसने तादाद के बारे में पहला कॉल इख्तियार किया दूसरे फ़िरके ने दूसरा कॉल किया और एक तीसरे फ़िरके ने तीसरा कॉल जो है वो इख्तियार किया तो बहरहाल दूसरा एतमाल क्या है कि इससे मुराद नसरानी लोग मुराद हैं कि जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी तादाद के बारे में मुनाजरा किया था तो दोनों एतमाल हो सकते हैं पुर आगे बताया जा रहा है कि देखें मेरा रब जो है ना वो अच्छी तरह जानता है कि इनकी तादाद कितनी थी यानी इस बहस में नहीं पढ़ना चाहिए फरमा दीजिए भी मेरा रब आलम ज्यादा जानता है बेह उनकी तादाद को यानी उनकी तादाद को ज्यादा जानता है मा इल्ला कलीन नहीं जानता उसको उनको अलीम मगर थोड़े यानी बहुत थोड़े लोग ऐसे हैं कि जिनको क्या है इलम है यानी ज्यादा लोग क्या है नहीं जानते यानी सही तादाद मालूम नहीं है सही तादाद जो वो क्या है अल्लाह को मालूम है कि वो कितने लोग थे फला तुमारी इल्ला फला, फला तुमारी फला तुमारी का मतलब क्या हुआ बस आप बेस न कीजिए फला तुमारी फी उनके बारे में इल्ला मगर मरा जोहिरा यानी कि सरसरी बहस जाहिरा मतलब जाहिरी यानी सरसरी बहस कीजिए यानी आप उनके बारे में बहुत ज़्यादा बहस व मुबासा ना कीजिए उनके साथ इस बारे में वला तस्तफ थी फी मिन हम और इसी तरीके से वला तस्तफती और ना उनके बारे में तस्तफती कहते ना इस्ता जैसे कहते हैं मुस्तफती कहते हैं फतवा लेने वाला यानी कोई पूछने वाला और ना ही पूछिए फी उनके बारे में मिन हम से अहादा किसी से यानी उनमें से किसी से पूछने की भी ज़रूरत नहीं है और ना ही क्या है बहुत ज़्यादा बहस करने की क्या है ज़रूरी है बस सरसरी सी गुफ्तु कर ली जाए उनके बारे में ये तालीम दी जा रही है तो इस आयत ने ये मुस्तकिल सबक दे दिया कि जिस इससे इसमें हम सब के लिए बहुत बड़ा सबक है कि जिस मामले पर इंसान का कोई अमली मसला मौकूफ़ नहीं होना तो उसमें खवा मखा बहसें नहीं करनी चाहिए असल सबक लेने की जो बात है ना काफ के वाक़े में वो ये है वो क्या है वो ये है कि देखें कितने यानी नामवाफिक हालात थे बादशाह उनको करके उनको कतल करने के दर पे हो गया था लेकिन उसके बावजूद वो लोग लो लो हक पर साबित क़दम रहे और फिर अल्लाह ताला ने उनकी कैसी मदद फरमाई कि कोई भी उनके साथ नहीं था ना खाली वंद नौजवान थे लेकिन अल्लाह की मदद कैसी उनके साथ थी बाकी उनकी तादाद क्या थी यह कोई ऐसा मसला है ही नहीं कि जिस पर बहस का बाजार गर्म किया जाए लिहाजा इसमें उलझने के बजाय ये हिदायत दी गई कि अगर कोई इस मामले में बहस करना भी चाहे तो उसे बस सरसरी गुफ्तू करके टाल दो और अपना वक्त ज़ाया ना करो तो इसमें खाली इस मामले में ही नहीं बल्कि क्या है दूसरे मामले में मुसलमानों को भी हिदायत दी जा रही है कि वो खॉ मखा क्या है बहस व ना करें कि कोई अमली मसला मौकूफ ना हो जिसके ऊपर तो उसमें क्या है वक्त ज़ाया होता है कोई एक फरीक मानने को तैयार नहीं होता और यूं ही वक्त बर्बाद हो जाता है तो भारत इस आयत के अंदर यह बताया गया दोबारा इसका तर्जमा देख लें सैकलूनाक वो कहेंगे सलासतुन तीन थे रोहब्याम चौथा उनका कलबुहम कुत्ता था वक़लूना और वह कहेंगे खमसतन पाँच थे साहम कलबुहम छठा उनका कुत्ता था रोजम बिल गईब बिन देखे तीर चलाते बिन देखे तीर चलाते वयालू ना और वो कहेंगे सब आतन सात थे वाह और आठवा उनका कुत्ता था रबी आप फरमा दीजिए आलम बेदतिम यानी ज्यादा जानता है और हैबी मेरा रब आलम ज़्यादा जानता है बेद्दिम उनकी तादाद को माँ या आलम उहम देखिये माँ जो है ना माँ ये नफी के माने में यहाँ पे क्योंकि आगे इल्ला आ रहा है ना माँ के बाद जब इल्ला आ रहा हो ना तो समझ जाया करें कि यहाँ पे माँ नफ़ी के माने में होगा वैसे तो माँ के जो तो मतलब है वो जो भी होता है जो लेकिन कभी कभी माँ नफ़ी भी होता है तो माँ के बाद जब अल्ला आए तब तो नफ़ी होगी लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि उसके बगैर भी नफ़ी हो रही होती है माँ से तो यहाँ भी माँ जो है न माँ नफ़ी वाला है माँ या आलम के नहीं जानता है उनको इल्ला मगर अलील थोड़े लोग यानी बहुत थोड़े लोग क्या है? जानते हैं फला तोबार फी बस आप बहस ना कीजिए फ़ी उनके बारे में इल्ला जोहिरा मगर सरसरी सी बहस वस्तफ तीह और आप ना पूछिए मैं फी उनके बारे में मिनहुम उनमें से किसी से भी ولا تقولن فاعل ذلك غدا ان يشاء الله واذكر ربك اذا نسيت وقل عسى ये आखिरी चार आयतें हैं कि जिन पर असाब कहाव का किस्सा मुकम्मल किया जा रहा है इन चार आयतों में और ये बात बताई जा रही है आप अलैहि वसल्लम के वास्ते से पूरी उम्मत को कि जब किसी काम का इरादा हो ना जब किसी काम को करने का इरादा हो तो उस वक़्त यानी कि इन शह जो है वो क्या है कह दिया जाए इन जो है वो कह देना चाहिए जैसे कि हमने शुरू में शान नजूल पढ़ा था ना इस वाक़े का कि जब वो लोग आए थे तो आप अलैहि वसल्लम ने बत, फरमाया था कि मैं कल तुम्हें कि किसाब काफ़ जो है वो कौन थे और इसी तरीके से झुलकर्न कौन था और रूह का क्या मतलब है लेकिन आप सल्ला वसलम ने इशा नहीं फ़रमाया था ना तो फिर वही जो है वो रुक गई थी काफ़ी दिनों तक फिर उसके बाद वही आई और तो इस आयत में उसी का तस्करा किया जा रहा है कि इन कहना चाहिए यानी अहम कामों के अंदर इनशाला कहना चाहिए भाई मैं कल ये काम करूँगा कल यूँ करूँगा कल ऐसे करूँगा अगरचे मामला जो है ना मामला यानी ख़रीदो फरोख़्त उसमें थोड़े से मसायल अलग हैं यानी कि शर्फ वग़ैरह लगाने के हवाले से वैसे कोई आदमी अगर अच्छा काम करता है तो उसमें ये कह दिया करे कि मैं इनशाला इन कह दिया करें तो इसमें ये ताकीद की जा रही है वाला तक लिश और आप मत कहिए लिशइन किसी चीज़ के बारे में इन बेशक मैं फाइल करने वाला हूँ इसको गदन आइंदा कल गदन किसे कहते हैं आइंदा कल को कहते हैं अरबी में जैसे इंग्लिश में टमोरो बोला जाता है ना आइंदा कल को तो अरबी में जो है आइंदा कल को कहते हैं गदन तो गदन यानी आप किसी चीज़ के बारे में ये ना क्या करें कि मैं इसको कल कर दूंगा हाँ लेकिन क्या कहा करिए अल्लाह मगर अन ये के यशा अल्लाह अल्लाह चाहे यानी इन शह जो है ना वो क्या है कह दिया कह दीजिए कि कह दिया करें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से पूरी उम्मत के लिए सबक है कि हमें जो है वो इनशा कहना चाहिए वाल ना और आप ना कहिए लिशन किसी चीज़ के बारे में इन बेशक मैं फ़ाइलन करने वाला हूँ जालिका इसको आइंदा कल इल्ला मगर अन अल्लाह अल्ला चाहे को रब का इराता वसादी और याद कर लो अपने रब को यानी अगर उस वक्त कहना भूल जाए ना इनशा तो जब याद आ जाए जैसे कि हमें भी भूल जाता ना बस औकात तो फिर जब याद आ जाए तो फिर कह दें इनशा बाद में खुद कह दें इनशा करूंगा मैं ये काम तो उसका तस्करा किया जा रहा है वस्कुर इसको रब पका इरा नसीता वक़ुल आशा ऐं यह दिया और याद करो अपने रब को ईरा नसीता जब नसीता आप भूल जाएं नहीं जब आप भूल गए अगर इंशाअल्लाह कहना तो जब याद आ जाए ना तो फिर याद कर लिया करें वक़ुल आशा ऐं निरब्बी दिया और कह दीजिए आसा उम्मीद आसा कहते हैं उम्मीद के माने में होता है आसा उम्मीद है ऐं यह दिया रबी के रहनुमाई करेगा मेरी भी मेरा रब ये के मेरा रब मेरी रहनुमाई करेगा लिअ रशदा मीन हारको रबा रशदा रशद कहते हैं किसको हिदायत को यानी जो हिदायत में इससे भी ज्यादा करीब हो कहते कर हैं ज्यादा करीब तो ज्यादा करीब हो इससे भी हिदायत में उसमें मेरा रब क्या है रहनुमाई करेगा यानी क्या मतलब इसका मतलब ये देखें असाब काफ का जो वाक़ था ना उसमें सवाल करने वालों ने सवाल करने का मकसद क्या था उनका उनके सवाल करने का जो तो मकसद था ना वो ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबूवत की दलील है ना वो हमें मालूम हो जाएगी भाई ये नबी है अगर ये इन बातों को बता सकेंगे तो हम इनको नबी मानेंगे वरना इनको नबी नहीं मानेंगे तो नबूवत की दलील के तौर पर उन्होंने क्या किया था पूछा था ना तो इस आयत में बताया जा रहा है तारा ने आपको नबूवत के और भी दलाल अता फरमाए हां जो काफ के कहा से भी ज्यादा क्या है वाजह हैं तो इसको बताया जा रहा है और कह दीजिए ऐसा उम्मीद है कि मेरा रब मेरी इससे भी ज्यादा हिदायत में रहनुमाई कर दे मुझे उम्मीद है यानी तुम तो असाब काफ के, के जरिए मेरी नबुवत को पहचान रहे हो ना हालांकि नबुअत की दलील दलाइल तो काव के वाक से भी ज्यादा क्या है और भी क्या दलाइल है जो वाज हैं तो उसको जिक्र किया जा रहा है दोबारा इस तर्जमा देख रहे हैं वर्ष को रब और याद कीजिए रब को नसीता के जब आप भूल जाए वकुल आसा और कह दीजिए आसा उम्मीद है अन ये कि यह दी यानी रहनुमाई करेगा मेरी रब भी मेरा रब ज्यादा करीब

और वो ठहरे रहे लबिस कहते हैं ठहरने को और वो ठहरे रहे फीका फिम फी अपने गार में सलास मियाना सलासा, सलासा कहते हैं तीन को और मियाँ मियाँ अरबी में कहते हैं सौ को तो कितने हो गए तीन सौ तीन सौ सीन कहते हैं सालों को तीन सौ साल वजदादु आ और वजदादु और इसके साथ इसद ज्यादा से निकला है मजीद िस आत कहते हैं नौ को और मजीद नौ साल और मजीद क्या है नौ साल वाला और वो ठहरे रहे फीका फहीम फी अपने गार में तीन सौ साल वजदादो और मजीद नो नो साल. तो कितने हो गए को टोटल तीन सौ नौ साल तीन सौ नौ साल हो गए टोटल तो इस आयत ने बता दिया कि वो गार में इतनी मुद्दत तक क्या है? सोते रहे अब यानी बोल आप दीजिये आलम ज्यादा जानता है बिमा लबिसू के वो कितना ठहरा यानी अब देखिए अल्लाह ताला ने अगर ते असाबे काफ़ के बारे में बता दिया ना कि वो गार में 309 साल तक सोते रहे लेकिन फिर वही बात इर्शाद फरमाई कि इस बहस में पढ़ने की जरूरत नहीं है कोई इस मुद्दत से इख्तराफ करे ना अभी भी अगर तो ये कहकर इस बहस का दरवाजा बंद कर दो कि अल्लाह ताला को ज्यादा मालूम है अरे अल्लाह ताला जो है ना वो क्या खूब जानते हैं उन्हें सब इलेम है तो ये बताया जा रहा है कुल्ला तो हो आप फरमा दीजिए कि अल्लाह आलम ज्यादा जानता है बीमा के वो कितना ठहरे लहू उसी के लिए है गईबावर्ज आसमानों और जमीन का क्या है सारे भेद यानी उसके इलम में है लहू उसके लिए है मतलब उसके इलम में है आसमानों और जमीन के भेद यानी पोशीदा बातें अब सिर बिही व अब अब सिर बसारत से निकले देखने को कहते हैं और असमय सुनने को कहते हैं अब सिर यानी वो कितना देखने वाला वो असमय और कितना सुनने वाला है माँ लुम मंद मेवली माल नहीं है उनके लिए मंदू नहीं उसके अलावा मेवली कोई रखवाला, यानी खुदा के अलावा कोई उनका रखवाला नहीं है वलायुश्री को फे हुक्म ही अहादा और वो शरीक नहीं करता फे हुक्म ही अपनी हकूमत में अहदा किसी को किसी को वो शरीक नहीं करता अपनी हकूमत में तो यहाँ पे असाब कहाफ का जो किस्सा हो गया ना वो तमाम हो गया और इसमें बहुत सारे सबक हमारे लिए हैं बहुत सारी बातें हमें इससे मालूम हुई बहुत सारे कुछ मसाइल भी इससे जो है मुस्तद किए गए तो ये असाब कहाफ़ का जो है वाक़ था आगे जो वह आयत थे वहाँ से नई बात शुरू की जा रही है तो यहीं तक रख लेते हैं आ, कोई सवाल हो कोई बात जहन में ना आई हो समझ में ना आई हो तो उसको आप पूछ लें